हर करवट पर यादों की तलवार होती है, हर करवट पर यादों की तलवार होती है, तुम्हारी नींद भी क्या रात में दुश्वार होती है। और जो वादे जो मुद्दे जो मसले हैं जाने दो, जो वादे जो मुद्दे जो मसले हैं जाने दो, आवाम की कब भला सरकार होती है। तो वैसे कविता सुनेंगे, इसका शीर्षक है कि मैं तुम्हें भूलने लगा हूँ शायद, मैं तुम्हें भूलने लगा हूँ शायद, हाँ बस कभी कभी एक आंसू का कतरा धीरे से मेरे आंखों के कोनों से निकलता हुआ, पलकों में उलझता हुआ धीरे धीरे मेरे गालों से होकर मेरे सीने पर जा गिरता, और भरे हुए जख्मों के सूखे पौधों को जैसे पानी डालकर फिर से हरा कर देता है। यूं तो सब कुछ ठीक है, जिंदगी गुजर रही है, सुबह से शाम भी बड़ी आसानी से ऑफिस में काम करते हुए बीत जाती है, रात को नींद भी आ जाती है, पहले की तरह तुम्हारी याद में रातें जाया नहीं अब होती मेरी, तुम्हारी तस्वीरों से भी बात नहीं करता हूँ मैं, शायद खुश रहने लगा हूँ मैं, हाँ खुश हूँ मैं, किताबों के साथ ही सारा वक्त बिताता हूँ, उनसे ही बातें करता हूँ, पता है उनकी अच्छी बात क्या है, वो मुझसे कोई शिकायत नहीं करती, बस मुझे सुकून देती हैं, हाँ उनके बीच रखे हुए वो गुलाब के फूल जो तुम ऐसे ही वक्त बेवक्त मुझे दे दिया करती थी, तुम्हारी याद दिला देते हैं, पर अब मैं उन्हें बुकमार्क की तरह इस्तेमाल करता हूँ। वो पिछले हफ्ते जन्मदिन था ना तुम्हारा, तुम्हें सरप्राइज देने की जैसे आदत सी पड़ गई थी, हर साल एक महीने पहले से तैयारियां शुरू कर देता था कि ये करूंगा वो करूंगा, और करता भी था शायद इस लालच से कि तुम सब देखते ही एकदम से मेरे गले लग जाओगी। कितना बड़ा दिन होता था ना वो मेरे लिए, और तुम कितना खुश होती थी सब देखकर, और कई बार तो रोने भी लगती थी। उस पल बस ऐसा लगता था कि दुनिया में और कोई खुशी बची ही नहीं, और कहीं सुकून है ही नहीं, बस एक तुम्हारी खुशी ही सब कुछ है। पर इस बार भी ऑफिस से छुट्टी ली थी मैंने, वही सब किया जो तुम्हारे होने पर करता था, वो दिल वाले गुब्बारे इस बार भी लगाए थे, वो गुलाब के फूल इस बार भी बिछाए थे, वो खुशबू वाली कैंडल्स इस बार भी जलाई थी, बस एक चीज नहीं थी जिसकी कमी से सब अधूरा रह गया, और वो थी तुम। मुझे नहीं पता कि तुम क्यों नहीं हो मेरे साथ, मैं नहीं समझ पाता कि क्या सारी परेशानियों का हल बिछड़ जाना ही था, क्या रिश्ते तोड़ देने के लिए ही बनाए गए, पर कुछ सवालों के जवाब होते ही नहीं शायद, बस जब अंतर मन में भूचाल आता है ना, तो अतीत के पलों की मोटी से मोटी परतें भी फट जाती हैं, और फिर बाहर निकल कर आती हैं यादें जो दफन हो चुकी थी। मैं ज्यादा कुछ नहीं जानता, मुझे पता है तो बस इतना कि सब बहुत खूबसूरत था, बहुत रूहानी, शायद इतना प्यारा कि मैं लफ्जों में बयान ही नहीं कर सकता। पर क्या तुम जानती हो कि पहले की तरह लापरवाह नहीं हूं अब मैं, टाइम पर खाना खा लिया करता हूँ, रात को जल्दी सो जाया करता हूँ, गुस्सा नहीं करता, चीजें नहीं तोड़ता, खुद को नुकसान नहीं पहुंचाता। अब तो डर लगता है कि हल्की सी भी चोट ना लग जाए, फोन गलती से गिरकर भी ना टूट जाए, अब मैं तुम्हें भूलने लगा हूं शायद, हाँ बस कभी कभी एक आंसू का कतरा धीरे से आंखों के कोनों से निकलता हुआ, पलकों में उलझता हुआ धीरे धीरे मेरे गालों से होकर मेरे सीने पर जा गिरता है, और भरे हुए जख्मों के सूखे पौधों को पानी डालकर जैसे हरा सा कर देता है, अब मैं तुम्हें भूलने लगा हूँ शायद। शुक्रिया।